एक जंगल में चिंकी नाम का छोटा पंछी रहता था। वह हर दिन एक बड़े पेड़ पर बैठकर गाना गाता था। एक दिन तेज तूफान आया और पेड़ टूटकर गिर गया। चिंकी बहुत दुखी हुआ। उसने सोचा, अब मेरा घर खत्म हो गया। तभी जंगल के खरगोश, गिलहरी और हिरण उसके पास आए। सबने मिलकर छोटे छोटे तिनके इकट्ठा किए और नया सुंदर घोंसला बना दिया। चिंकी खुशी से बोला, सच्चे दोस्त मुश्किल समय में साथ देते हैं। उस दिन से पूरा जंगल फिर से खुशियों से गूंज उठा।